अस्सलाम वालेकुम। आपके इस चैनल TGS द गेमिंग स्टोर पे हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपके लिए लाए वंस अगेन एक फुल साइज़ मैकेनिकल गेमिंग RGB कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो रेड ड्रैगन ब्रांड की जानिब से ये कीबोर्ड है। आर्या मैन इसका सीरीज़ या मॉडल है। और चलते हैं इसके कुछ हाइलाइटेड फ़ीचर्स पे नज़र डालते हैं। और आपको पहले बता दें कि ये जो है, चूँकि मैकेनिकल कीबोर्ड डिफरेंट स्विचेस के साथ आते हैं, तो ये कीबोर्ड जो है ये ब्लू स्विच के साथ है, जो कि डस्ट प्रूफ भी है। तो इसके कुछ हाइलाइटेड फ़ीचर्स पे नज़र डालते हैं। तो ये है जी हमारा मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। एज़ यू कैन सी, रेड ड्रैगन इसका ब्रांड है, आर्या मैन इसकी सीरीज़ है और मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड इसके साथ लिखा गया। और इसके हाइलाइटेड फ़ीचर में हाई स्पीड, हाई कंट्रोल एंड हाई रिस्पांस। तो यहाँ पे ये हैंड आर्म रेस्ट जो है, वो हैंड रेस्ट कह सकते हैं इसको, आर्म रेस्ट तो नहीं, ये एक हैंड रेस्ट है जो कि इस कीबोर्ड के साथ आई थिंक सो कि मैग्नेटिकली अटैच होता है। लेकिन आगे चलते हैं, इसको अनबॉक्स करेंगे तो देखते हैं इसके अंदर से क्या बरामद होता है। और ये है जी दूसरी साइड। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके कुछ फ़ीचर्स जिनको हाईलाइट किया गया है। इसमें हाई क्वालिटी LED बैकलिट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड लिखा गया है। और ज़ाहिर है कि चूँकि मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है तो इस वजह से इसकी हाई प्रिसीजन मशीनरी मैन्युफैक्चर लिखा हुआ है। डबल इंजेक्शन की कैप्स जो है वो इसके अंदर मौजूद हैं। फुल की कन्फ्लिक्ट फ्री यानी की रोल ओवर वगैरह के साथ है। स्पिल प्रूफ है। मेन ये काफ़ी हद तक अगर कोई लिक्विड वगैरह इस पर गिर जाता है तो ये उसको काफ़ी हद तक रेजिस्ट कर सकता है। तो उसके साथ ये नेक्स्ट फीचर इसका है विन कीज़ कैन बी डिसेबल इन गेमिंग। तो विंडोज़ की जो है वो मैनुअली आप गेमिंग करते हुए इसके अंदर डिसेबल कर सकते हैं। तो ये है जी कुछ इसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन। यहाँ पे आप वंस अगेन इसकी जो डिटेल लुक है वो देख लें। तो इसको करते हैं अनबॉक्स। और वंस अगेन आपको बताते चलें कि ये जो है वो एक फुल लेंथ 104 कीज़ के साथ ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है। तो इस सील को कट कर लेते हैं। एंड द फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट वी आर ग्रेटेड विद इज़ दिस पैकिंग। और सबसे पहले इस जानब चलते हैं। तो ये जो है वो हैंड रेस्ट है इसका, बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ एज़ यू कैन सी ये जो है वो बनाया गया है। यहाँ पे रेड ड्रैगन का जो है वो लोगो एम्बॉस्ड है और इस लोगो के अंदर बहुत फाइन रिजेस जो हैं, अगर मेरा कैमरा फोकस कर सके तो ये आप देख सकते हैं कि इसके अंदर बहुत फाइन रिजेस जो हैं वो बनाई गई हैं। और बहुत अच्छा एक टेक्सचर जो है वो इसका हनी कॉम्ब लाइक एक टेक्सचर जो है वो इसके अंदर हमें मिल रहा है। तो ये है जी फर्स्ट ऑफ ऑल इसका हैंड रेस्ट एंड आई होप सो कि इट वुड बी मैग्नेटिक। तो ये जो है वो हुक्स यहाँ पे मौजूद हैं। और ये जो है वो कीज़ को पुल करने के लिए ये हमें एक काइंड ऑफ हुक दी गई है, जिसके ज़रिए आप कीज़ को जो है वो इसमें से पुल कर सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा फ़ीचर हो गया। और उसके साथ ये भी एक जो ख़ास तौर पे हैंड रेस्ट है, ये भी एक बहुत अच्छा जो है वो फील हुआ है। तो जी इनको कर देते हैं साइड पे और चलते हैं अपने मेन कीबोर्ड की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन सी कि यहाँ पे ये जो है वो इलेक्ट्रिकल नॉइज़ रिडक्शन का सर्किट मौजूद है इसमें, जो कि इसकी बहुत अच्छी बात है। USB पोर्ट जो है इसकी इट्स कवर्ड विद सम प्लास्टिक टाइप ऑफ मटेरियल एज़ यू कैन सी हियर। ये जो है वो इसकी USB पोर्ट है जो कि प्रोटेक्शन के लिए इसमें कवर्ड है। और यहाँ पे इस टाइप की आपको इसकी जो है वो वायर जो कि काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी की फ़ील हो रही है, काफ़ी मोटी फील हो रही है और अच्छी फील, टच करने से पता चल रहा है कि इट्स काइंड ऑफ वेरी गुड मटेरियल। तो अब हम निकालते हैं जी कीबोर्ड को। कीबोर्ड निकालने से पहले एक और चीज़ जो है वो ये मेरे सामने आ गई है। अब इसको खोलते हैं, पहले देखते हैं इसमें क्या है। तो ये है जी
आई थिंक सो इसके अंदर कुछ स्विचेस जो है वो मौजूद हैं। एज़ यू कैन सी ये स्पेयर ब्लू स्विचेस जो है वो इसके साथ आपको गिवन है और ये क्लिकी एंड टेक्टाइल हैं, तो आप इनका साउंड जो है वो यू कैन फील कि ये इनका साउंड है। तो पूरे कीबोर्ड का साउंड एनीवेज़ आपको सुनवाते हैं आगे अपनी वीडियोस के अंदर। तो अचानक मेरी इन पे नज़र पड़ी कि ये चीज़ भी साथ ही मौजूद है। तो ये 4 जो है वो इसके साथ ब्लू स्विचेस ये हमें एक्स्ट्रा मिलते हैं। तो अब चलते हैं ये अपने मेन कीबोर्ड की जानिब। माशाल्लाह इसको पकड़ते ही क्लिक क्लिक शुरू हो गई है, तो इसका मतलब ये है कि काफ़ी क्लिकी ये जो है वो होने वाला है। तो ये है जी इसकी लुक। वंस अगेन रेड ड्रैगन की ब्रांडिंग यहाँ पे, एंड यू कैन लिसन हाउ क्लिकी दे आर। बहुत ही अच्छा साउंड जो है वो ये स्विचेस ब्लू स्विचेस जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। इस जानिब चलते हैं तो यहाँ पे आप RGB स्ट्रिप देख रहे हैं। ये जो है वो एक RGB स्ट्रिप है इस साइड पे, और उसके साथ एक RGB स्ट्रिप जो है वो इस साइड पे, और यहाँ पे एक जो है वो डॉटेड टेक्सचर भी मौजूद है। और उसके साथ साथ ये जो है वो इसका मेन ब्रश्ड मेटल लाइक टेक्सचर यहाँ पे जो कीबोर्ड की बेस है उसका फील हो रहा है। और ये जो कीज़ हैं इनके अंदर तो डेफिनेटली वो RGB लाइट है ही, इसके साथ साथ ये जो 2 स्ट्रिप्स हैं साइडों पे यहाँ भी RGB लाइट होगी। तो चलते हैं इसकी बैक की जानिब। यहाँ पे वंस अगेन आपको कीज़ पुल करने के लिए शायद ये एक और चीज़ जो है वो इसके साथ प्रोवाइडेड है, और ये जो है वो इसके हाइट एडजस्टर्स हैं। और यहाँ पे जो ज़्यादा अच्छी चीज़ है, एज़ यू कैन सी कि यहाँ पे 4 जो है वो नॉन स्लिप टेक्सचर बनाने के लिए 4 जो इसके पैड हैं वो इसके साथ मौजूद है। तो रेड ड्रैगन की ब्रांडिंग की गई है, कुछ इसका सीरियल नंबर यहाँ पे लिखा गया है। तो ये है जी ओवरऑल इसकी लुक। तो आवाज़ इसकी साउंड जो है वो बहुत प्यारी है और बहुत अच्छी फील हुई है मुझे। पता नहीं ये मेरा माइक उतनी कैप्चर कर रहा है इसकी सेंसिटिविटी को कि नहीं, लेकिन एनीवेज इसका जो साउंड है वो काफ़ी अच्छा है। तो इट फील्स लाइक द ग्रीन स्विच मैकेनिकल कीबोर्ड। एनीवेज इसको अब ले चलते हैं टेस्टिंग टेबल पे और इसको वहाँ चल के टेस्ट करते हैं। तो जी ये टेस्टिंग टेबल के ऊपर ये जो रेड ड्रैगन का कीबोर्ड है ये आ चुका है। एज़ यू कैन सी इसकी एक बहुत ही खूबसूरत और एक एक्सीलेंट लुक जो है वो आपको यहाँ पे नज़र आ रही होगी। और उसके साथ साथ ये जो है वो इसकी टॉप लुक है, और जो ट्रांजिशन है वो इसके अंदर आप फील कर लें, और डिफरेंट ट्रांजिशंस जो है वो इसके अंदर चेंज भी हो सकती हैं। अभी आपको चेंज करके दिखाते हैं, और इस एज से आप इसको देखें कि ये भी एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और ख़ूबसूरत किस्म की RGB जो पल्सेटिंग ARGB कहना चाहिए इसको लाइट्स मौजूद हैं। तो ये है जी इसकी ओवरऑल लुक व्हेन इट ऑपरेट्स। तो अब आपको डिफरेंट ट्रांजिशंस जो हैं वो इसमें चेंज करके दिखाते हैं। एज़ यू माइट हैव नोटिस्ड कि ट्रांजिशंस चेंज हो रही हैं। ये एक वेव लाइक पैटर्न आ रहा है इसके अंदर, एक डिफरेंट पैटर्न, एक और वेव लाइक पैटर्न, एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एवरी की सिंगल की इज़ चेंजिंग द कलर कॉन्स्टेंटली। तो ये है जी इसकी लुक। यहाँ पे आप इसके तमाम फंक्शन F1 से लेके F12 तक, डेडिकेटेड एरिया, कीपैड एरिया, और उसके साथ साथ ये मेन जो कीबोर्ड है ये 104 की लेआउट है इसका। और ख़ास तौर पे जब ये कीबोर्ड ऑपरेशन में है तो न सिर्फ बहुत ही खूबसूरत ये RGB पल्सेशंस प्रोड्यूस कर रहा है, बल्कि इसका जो जो ये स्टाइल है, ये साइड से जो आपको एक इंतहाई ज़्यादा खूबसूरत एक पैटर्न दिखा रहा है, ये बहुत एक्सीलेंट लग रहा है। और इस तरफ से भी। तो ये है जी इस कीबोर्ड की ओवरऑल लुक। अब हम आपको बताते हैं कि वो आर्म है जो हैंड रेस्ट है वो इसके अंदर यहाँ पे मौजूद है, एंड यू कैन सी कि ये जो है वो इसका रेड ड्रैगन का लोगो है। तो अब आपको हैंड रेस्ट एरिया दिखाते हैं कि हाउ इट इज़ एडजस्टेड विद दिस कीबोर्ड, और इसकी कुछ और डिटेल आपको बताते हैं। वीडियो अभी ख़त्म नहीं हुई। तो जी ये है वो हैंड रेस्ट जो इस कीबोर्ड के साथ हमने ऑलरेडी अटैच कर लिया।
तो अब आपको दिखाते हैं कि ये इसकी बैक साइड पे किस तरीके से अटैच हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हैंड रेस्ट इसके साथ अटैच्ड है। जैसा कि पहले कहा गया था, ये मैग्नेटिक नहीं है, वो एक रेड ड्रैगन का एक और मॉडल है, शायद शिवा या कुछ इस नाम से है, उसके अंदर आई थिंक सो को मैग्नेटिक कैच के साथ है। तो हम इसकी बैक साइड से आपको दिखाते हैं कि इसको अटैच जो है वो कैसे किया गया है। तो जी यहाँ पे एज़ यू कैन सी कि ये एक काइंड ऑफ एक लैच सिस्टम है जिसकी मदद से ये इसके अंदर जो है वो लॉक हो जाता है और दूसरी साइड से यहाँ से लॉक हो जाता है। लेकिन इसकी अच्छी बात ये है कि 4 आपको रबड़ पैड जो है वो ग्रिप के लिए कीबोर्ड के अंदर प्रोवाइडेड हैं और 2 जो है वो यहाँ पे एज़ यू कैन सी, एक ये ना सॉरी ये 2 नहीं है जी, ये 3 है। तो 3 जो है वो रबड़ पैड इसको नॉन स्लिप बनाने के लिए इस हैंड रेस्ट के ऊपर मौजूद है। तो ये है जी इस ओवरऑल इसकी लुक, अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो एंड में अब आपको साउंड टेस्ट जो है वो इसका करवाते हैं, यानी इसकी साउंड जो है या इसकी क्लिकीनेस जो है वो आपको सुनवाते हैं ताकि आपको आइडिया हो सके कि इसकी कीज़ जो हैं वो किस तरह का साउंड प्रोड्यूस करती हैं। तो काफ़ी क्लिकी कीबोर्ड है ये और बहुत अच्छी ये फ़ील देता है और ऑपरेट करते हुए इसको फ़ील होता है वाज़े तौर पे कि किसी अच्छी बिल्ड का या अच्छी क्वालिटी का जो है वो कीबोर्ड इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ये है जी आज के कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग एंड डिटेल्ड रिव्यू। तो अच्छी बात ये भी है सारी अच्छी बातों के साथ साथ कि ये कीबोर्ड जो है वो हमारी वेबसाइट thegamingstore.pk पे आपको ऑफिशियल प्राइस से भी स्लाइटली डिस्काउंटेड प्राइस में अवेल हो सकता है। तो जाने से पहले हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की मज़ीद आने वाली अनबॉक्सिंग्स और रिव्यूज़ जो हैं वो आप देख सकें। थैंक्स फॉर योर टाइम, थैंक्स फॉर वाचिंग द वीडियो, स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।